हम यहाँ पे टेकिंग मारते हैं, यहाँ पे टेकिंग मारते हैं, यहाँ पे टेकिंग, यहाँ पे टेकिंग मारते हैं। इसलिए करते हैं सर ताकि हम अगर इस साइड से हम वेल्डिंग करना चालू कर दिए तो वेल्डिंग ये क्या करते हैं, हमारा ये जो मदर प्लेट रहता है, जो मेन प्लेट है, और ये जो रहता है हमारा प्लेट, ये किसी का 300 बाई 300 का हमने कर दिए, ठीक है सर, प्लेट वेल्डिंग कर। अगर हम इसको यहाँ पर वेल्डिंग किए तो इतना ज़्यादा पावरफुल रहता है कि वो पूरा ऐसे करके मतलब आपको पूरा ऐसे गेट बना देगा। इसीलिए सबसे पहले हम इसे सब चारों तरफ टेकिंग करते हैं। सही बोल रहा हूँ? सही बोल रहा हूँ ना? भाई हम पहले टेकिंग करते हैं।